चार महीने के, छह महीने के, आठ महीने के तक के राशन पेंडिंग है। हाँ, पीछे के महीने के हिसाब से खाली बगैर थम लिए, पहले महीने के थम लिए, वो महीने के चावल दे रहा खाली। जवार ही क्या इसके बाप के घर को लेके आने वाला है? इन्हों जो राशन लिए, लेने के बाद पब्लिक को क्यों नहीं दिए, इसकी कार्रवाई होना। मैडम सर, तुम्हारा क्या नाम है? चंद्रकांत साहब। तुम्हारे शॉप का नंबर क्या है? 205 205। ये मैं मिल्लत नगर के लोगों के चार महीने के, छह महीने के, आठ महीने के तक के राशन पेंडिंग है। हाँ। उसको रिकवर कैसा करेंगे तुम? दो महीने को मैं पीछे नहीं था साहब। हाँ। हिंदा ना इद्दील रही। हाँ। नम अण्डन मग इद्दीन। हाँ। नम अण्डवरी आराम इद्दील। हाँ। और एक्सपर्ट आदरू। हाँ। और आदमेक ना तीरक मेलक ना बंदी, ಈಗ ನನಗೊಂದು ಎರಡು ತಿಂಗಳು ಟೈಮ್ ಕೊಡ್ರಿ, ಎರಡು ತಿಂಗಳದಾಗ ನಾ ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಯಾವ ತಿಂಗಳದಾಗ ಇದ್ದಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ? ಯಾವ ತಿಂಗಳದಾಗ ಇದ್ದಿಲ್ಲ? ನಾ ಬರೋದೇ ಈಗ ಮೂರು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು, ಮೂರ್ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು ಬಂದು. ಇದು ನಂಬಲ್ಲಿ ಏನು ತಿಂಗಳು ಅದೇ ವರ್ಷ ಹತ್ತು ತಿಂಗಳು ಆರು ತಿಂಗಳಿಂದ ಪೆಂಡಿಂಗ್ ಅದ. ಅದೇ ರೀ, ನಮ್ಮ ಅದು ಯಾಂಗ್ ರಿಕವರಿ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಅದು ಅದು ಮೂರು ಏನದ, ಅದು ಮೂರು ತಿಂಗಳು ನಂಗೆ ಟೈಮ್ ಕೊಡ್ರಿ, ನಾ ರಿಕವರಿ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ನಾ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ಕೊಡ್ತೀನಿ. ಇಲ್ಲ, ಯಾಕೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಇಟ್ಟಿದ್ ನೀವು? ಅದು ನಾ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ ರೀ. ಈಗ ಈಗ ನೀ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ, ನಿಮ್ ತಮ್ಮ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ, ನಿಮ್ ಅಪ್ಪ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ, ನಿಮ್ ಮಗ ಇಟ್ಟಿಲ್ಲ, ನಮ್ಗ ಅದು ಏನ್ವಿ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ಡಿಪ್ಟಿ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಅದ, ನಿಮಗ ತಿಂಗಳ ತಿಂಗಳ ಮ್ಯಾಲ ಮಾಲ್ ಹೊಂಟಾವ ಇಲ್ಲ? ಹೊಂಟದ್ರಿ, ಹೊಂಟದ ಹೊಂಟದ ಮ್ಯಾಲ ನೀ ಮಾಲ್ ತಗೊಂಡ್ಕೇಸಿ ಮಂದಿಗೆ ಯಾಕೆ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ ನೀವು? ಹೌದ್ರಿ, ನಮ್ಮ ಅಣ್ಣನ ಮಗ ಏನಕರ ಹಿಂಗ್ ಮಾಡಿದ್ನು, ಅದು ನಾ ಏನಕರ ಪೂರ ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡ್ಕೊತ ಹೊಂಟಿನ. ಈಗ ನೀ ಬಂದ್ಕೇಸಿ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು. ಹೌದು, ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳ ನಿಂದು ನೀವು ಯಾಕೆ ಪೆಂಡಿಂಗ್ ಇಟ್ಟಿರಿ? ನಿಮ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಅಣ್ಣ ಸತ್ತಾರ, ನಿಮ್ಮ ಮಗ ಇದು ಮಾಡಾರ, ನೀ ಬಂದ್ಕೇಸಿ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು. ಇಲ್ಲಿ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳದಾಗ ನಿಮ್ ಮ್ಯಾಲ ಯಾಕ ಬಿಡ್ರಿ? ನೀವು ಬಂದ್ ಕೇಸಿದ್ರಾಗ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು, ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳ ಮ್ಯಾಲ ನೀವು ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳ ಹಿಂದಿನ ಮಾಲ್ ಯಾಕೆ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ? ಮಾಲ್ ತೋಣಿಸಿ ನೀವು ಏನ್ ಮಾಡಿದಿ? ನೀವು ಮಾಲ್ ತೋಣಿಸಿ ಯಾರಿಗ ಮಾರಿದಿ? ಯಾರಿಗ ಯಾರ ಕಡತನ ಮಾಡ ನಿಂಬಲ್ಲಿ? ನೀವು ಯಾರಿಗೆ ಖರೆ ಖರೆ ಇಲ್ಲಿ ಡಿಪ್ಟಿ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಬಿ ಅಲ್ಲ ನಿಮ್ ಖರೆ? ನೀವು ಮಾಲ್ ತೋಣಿಕೇಸಿ ಯಾರಿಗ ಮಾಡಿದಿ? ಅವ ಯಾರವ ಮಾಲ್ ತೋಡ ನಿಂಬಲ್ಲಿಂದು? ಅವನ ಮಾಲ್ ಬಿ ಎಫ್ ಆರ್ ಆಗ್ತದ, ನಿಮ್ ಮಾಲ್ ಬಿ ಎಫ್ ಆರ್ ಆಗ್ತದ? ಡಿಪ್ಟಿ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಅರ ಇಲ್ಲಿ ಬಾಜು, ಅವ್ರ ನಿಮ್ ಮ್ಯಾಲ್ ಮ್ಯಾಲ್ ಕೇಸ್ ಮಾಡ್ತಾರ, ಎಫ್ ಆರ್ ಮಾಡ್ತಾರ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ? ನಾ ಎರಡು ತಿಂಗಳಿಲ್ಲ, ಮೂರು ತಿಂಗಳಿಲ್ಲ, ಹಿಂದಿನ ಹಿಂದಿನ ತಿಂಗಳ ಮಾಲ್ ಇದು ಹತ್ತು ದಿವಸದಾಗ ನೀವು ಕುಡಬೇಕು ಮಂದಿ. ಚಂದ್ರಕಾಂತ್, ನಿಮ್ಮ ಆಫೀಸ್ ಬಂದು ಸಿಕ್ಕಿದಿಲ್ಲ? ಆಫೀಸ್ ಸಿಕ್ಕಿದಿಲ್ಲ? ಆಫೀಸ್ ಕಳ್ಸಿದಿಲ್ಲ? ಆಫೀಸ್ ಏನ್ ಗಲ್ತಿ ಅದ ಏನ್ರಿ? ಕೊಟ್ಟಿದಿಲ್ಲ ಅದು ಹ್ಯಾಂಗ್ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ರಿ? ನಮ್ಮ ಅಣ್ಣನ ಮಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ಯಾನೋ ಅದು ನನ್ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಅವ ಮಾಡದಂತ ನಾ ಎಂತಾರೆ ಇಲ್ಲ? ಅವ್ರು ಇದ್ದಿರಲ್ಲ ರೀ ಮೇಡಮ್, ದುಕಾನದಾಗ ಅವ್ರು ನೋಡ್ಸ್ತೀರಿ. ನಾ ಏನ್ಕರ ದವಾಖಾನೆ ಇವಾಗ ಅದನ್ನೇ ಮಾತಾಡ್ತೇನೆ ಮೇಡಮ್. ಈಗ ಏನಲ್ಲ ನೀವು ಚಂದ್ರದಾಗ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳೈತ್ ನಾ ಬಂದ್ಕೇಸಿ, ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ ನಮ್ಮ ಹಣ್ ತಿಡ್ಕೊಂಡ್ಯಾರ, ನಮ್ ಪಾರಿಣ್ ಮಾಡಾರ, ಹಂಗ್ ಮಾಡಾರ, ಹಿಂಗ್ ಅವ ಏನ್ ಬಿ ಮಾಡ್ಲಾಕ? ನೀವು ಬಂದ್ಕೇಸಿ ರಾಶನ್ ಶಾಪ್ದಾಗ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು, ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳದಾಗ ಅದು ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳ ತುಂಬ ಅಕ್ಕಿ ಯಾಕೆ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ ಮಂದಿಗೆ? ರಾಶನ್ ಯಾಕೆ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ ನೀವು ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳ? ನೀವು ಐದು ತಿಂಗಳಾಯ್ತು ನನಗೆ ಯಾರು ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ, ನಾನು ವಿಸಿಟ್ ಬಂದಿರಿ ಶಾಪಿಗೆ, ಅವಾಗ ಯಾರು ಪಬ್ಲಿಕ್ ನನಗೆ ನಮ್ಗೆ ಮುಂಚೆ ಈಗ ನಿಮ್ ಮುಂದೆ ಒಂದ್ ಎರಡ್ ಮೂರ್ ನಾಲ್ಕು ತಿಂಗಳು ಫುಲ್ ಚಾರ್ ಈಗ ನೋಡ್ರಿ, ಅದನ್ನೇ ಹೇಳತ್ತೀನಿ ನನಗ. ಈಗ ನೀವು ಬಂದ್ಮೆ ವಿಸಿಟ್ ಬಂದ್ಮೇಲೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ಬಿಟ್ಟಲ್ಲ, ಇವ್ರ ವಿರುದ್ಧ ನಾವ್ ಏನದ ಆಕ್ಷನ್ ತಗೋತೀವಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೇಡಮ್, ನಮ್ಮ ಆಫೀಸ್ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಪರ್ಸನಲ್ ಇಂಡಿಯಾಕ್ಕೆ ರಿಪ್ರೆಸೆಂಟೇಟಿವ್ ಆಫ್ ಪರ್ಸನಲ್ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಇಯೇ ಹೈ, ಇನ್ನು ಜೀ ರಾಶನ್ ಲಿಯೇ ಲೇನೆ ಕೆ ಬಾದ್ पब्लिक को क्यों नहीं दिए, इसकी कार्रवाई होना, उनको नहीं होना। हाँ, और इन्होंने जिसको बेचे, जिसको भी अगर बेचे, इंडिकल बेचे,
उनके ऊपर कार्रवाई होना, एक्शन होना, एफआईआर होना, उनके ऊपर एफआईआर होना। अलग बात है, मतलब बहुत तकलीफ उठा देखो, सुबह में 4 बजे आ रहे हैं, लाइन लगा रहे हैं, सारा सारा बच्चों को छोड़ कर आ रहे हैं, वेट कर रहे, लाइन लगा क्यों लगा के वेट कर रहे, वो भी तो एक क्रम कईगढ़ बयोमेट्रिक मंडे ना प्रोसीजर ट्यूसडे डिस्ट्रीब्यूशन बोलो मैडम यू टेम आ रहे मंडे आ रहे तो मंडे को तो बंगाल आ रहे तो बंगाल आ रहे ये लेडीज को बारिश जमाने का सिर्फ ये मंडे दिन आगल याकंद्रे ऑफिस नाड़े सटे आवलिदे बेरे अटैचमेंट मास्क्रे मंडे प्रोसीजर आगता ट्यूसडे बेरे डिस्क्रिप्शन एक दिन ज्यादा लो मैडम चाशू में अच्छा तुम्हारा सुकून से बगैर लाइन लगाए के बगैर तकलीफ के राशन सुबह में 8 बजे से 12 बजे तक ಬೆಳಗ್ಗೆ 2 ಬಜೆ 12 ಗಂಟೆ ತನ ಯಾವಾಗ್ಲೂ ಬರ್ರಿ ನೀವು ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಮತ್ತೆ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 4 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಸಾಯಂಕಾಲ 8 ಗಂಟೆ ತನ ಯಾವಾಗ್ಲೂ ಯಾರು ಕ್ಯೂ ಹಚ್ಚೋದ ಅವಶ್ಯಕತೆ ದಿನ ಕೊಡ್ತಾರ ಆದ್ರೆ 8 ಬಜೆ ಸೋಪ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಕರೆಂಗೆ ಇನ್ಕು ನೀ ದೇಂಗೆ ದೂಸರೆ ದುಕಾನ ದೇಂಗೆ ಜೋ ಜಿಸೆ ತುಮ ಮತಲಬ್ ಕ್ಯಾ ಬೋಲ್ತೆ ಉಸ್ಕೋ मुतमईन है वैसे लोग देंगे रात में 4 बजे फसर में 5-4 बजे 6 बजे ऐसा बारह नको लोगो आओ नको फसर में जो टेम है हाँ जो टेम है 8 बजे वो टेम को अटैचमेंट करते हो यार करेक्ट टाइम आंसर नहीं लेते तो नंग इनफॉर्म आने में नमक पर और टाइम प्रकार ने तो ये ना डिस्ट्रक्शन मरते अगस्त मंथ ये ना करेक्ट कर लोगी मार मैडम ने मैसेज वितेश ने पटेल फूड ऑफिसर आहार निरीक्षक पिछले कई दिनों से वार्ड नंबर 3 मिलर नगर के अंदर शॉप नंबर 205 के अंदर जो है ना राशन प्रॉपर से सप्लाई नहीं हो रहा था, उसको देखते हुए आगे मुकामी लोग हमारे रब्ता किए, मैं आया देखा, देखने के बाद देखा राशन कार्ड के अंदर 4-4 महीने के 6-6 महीने के 8-8 महीने के ड्यू है, पेंडिंग है, सप्लाई पेंडिंग है, लोगों को पहुँचा ही नहीं, तो बेचारे सुबह में 7 बजे आ रहे हैं, बैठ रहे लाइन लगा रहे हैं, और एक दिन दुकान खोलता हो चंद्रकांत एक दिन दुकान खोलता प्रॉपर लोगों को सप्लाई देता ही नहीं, और वो सब की शिकायत देकर हमें फूड ऑफिसर को बात कर एमएलए मैडम को बात करके और डीडी को बात करने के बाद हमारे फूड ऑफिसर मैडम यहाँ पर आए, उनके सामने हमारे पूरे महल्ले वाले लोग अपनी प्रॉब्लम रखे, वो लोग उनको बताए कि हमारे को जो है सुना राशन दुकान वाले से प्रॉब्लम है, ऑब्जेक्शन है, इन प्रॉपर जो है ना हमारे को राशन सप्लाई नहीं करता और बहुत सताता है, हमारे को जो है ना 4-4 महीने का 8-8 महीने का 6-6 महीने का ड्यू रखा, पेंडिंग रखा, हम वो हमारे पुराना तो छोड़ो ये महीने का भी नहीं दे रहा, हमको इसकी बजाय इसके दूसरे शॉप वाले को एक अपॉइंट करो, उसके थ्रू हम राशन ले लेंगे, बोल के सब क्या कहना था उसके ऊपर जो ना मैडम भी ठीक है बोले, और जो पुराना जो पेंडिंग है 3-4 महीने 6 महीने जो भी पेंडिंग है उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे, वो राशन किसको बेचा, वो कहाँ है राशन, वो घर में रखा क्या करा, वो इन रिकवरी करके मैडम फूड डिपार्टमेंट के लोग उसके बाद रिकवर करके आप तमाम लोगों को पहुँचा देंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आज वार्ड नंबर 3 मिलर नगर कॉलोनी में पिछले 6-7-8 महीने से तकरीबन राशन शॉप महीने में एक दिन खुलता है, महीने में राशन शॉप एक दिन खुलता है, गुलबर्गा इंटायर सिटी में कम से कम 200 राशन शॉप है, 200 राशन शॉप है पूरा इंटायर सिटी गुलबर्गा के अंदर, 10 से 15 दिन 20 दिन तक राशन शॉप डेली खुलते हैं, ये मिल्लत नगर वार्ड नंबर 3 का जो राशन शॉप है 205-204 दो राशन शॉप है, ये महीने में एक दिन खुलता है, यहाँ पे 2.5 से 3 हजार राशन कार्ड मौजूद है, यहाँ पे मस्जिद है और यहाँ पूरी मुस्लिम बस्ती है, यहाँ पे राशन लेने के लिए
मिल्लत नगर कॉलोनी की मेरी माँ और बहनों जिसको बीपी शुगर हार्ट जिस्मानी हर तमीज की बीमारी मौजूद रहने के बावजूद रात में एक दिन के लिए रात में 3 बजे या 2 बजे राशन लेने के लिए एक दिन बारी लगाते हैं, वो राशन छाप वाला क्या करता है, पिछले महीने का एंट्री करता है, पिछले का महीने का माल देता है। ये अगस्त के महीने में इसको माल अगस्त के महीने में अब आया, अगस्त के महीने में राशन में जवारी दी गई, चावल भी आ गया। इन क्या करता मालूम है, पीछे के महीने के हिसाब से खाली बगैर थाम लिए, पहले महीने के थाम लिए, वो महीने के चावल दे रहा खाली। जवारी क्या इसके बाप के घर को ले जाने वाला है, जवारी क्या इसके घर के लिए आई है। ये डिप्टी डायरेक्टर को, तमाम लोगों को, ऊपर तक हायर ऑफिसर को मालूम नहीं था। मैंने सुबह में 8 बजे मिल्लत नगर से ऐसा जा रहा था, या अवाम का हुजूम देखकर मैं रिप्रेजेंट हमारे जो एरिया के इंचार्ज है शेख वसीम अकरम साहब के मकान को जाकर बुलाकर लेकर आया। उन्होंने यहाँ के हालात देखकर गुलबर्गा नॉर्थ एमएलए मैडम कनी फातिमा साहिबा को फोन करे, फराजुल इस्लाम साहब को फोन करे, फराजुल इस्लाम साहब को फोन करने के बाद फराजुल इस्लाम साहब और एमएलए मैडम ने डीडीपी से बात की है, डायरेक्टर से बात कर फौरी 1000 काम तुम्हारे छोड़ो, पहले वार्ड नंबर 3 मिल्लत नगर को जाइए, वहां की आवाम का क्या मसला है, फौरी वो मसले को हल करो बोलकर मैडम यहाँ आए हैं। मैडम ने जो राशन साहब ओनर है उसके ऊपर सख्ती से एक्शन लेंगे बोले, उसके ऊपर एफआईआर करेंगे बोले, फिर नेक्स्ट डे मंगल या 400 में से मंगल से ये जो अगस्त के महीने का जो तुम्हारा राशन है ये मंगल या 400 में से दूसरे राशन साहब वाले को यहाँ के बिठाएंगे। आपको 2 बजे 4 बजे 3 बजे बारी लगाने की कोई जरूरत नहीं है, दूसरा राशन साहब होल्डर यहाँ पे आएगा, 2 से 4 आदमी उन लेकर आएगा, एक बाजू आपका थम लिया जाएगा, दूसरे बाजू आपका माल दिया जाएगा। सुबह में 8 बजे से 12 बजे तक राशन साहब खुला रहेगा, फिर दोपहर में 4 बजे से शाम में 8 बजे तक आपका राशन साहब खुला रहेगा। आपको रोड पे बैठने की जरूरत नहीं है, मस्जिद के सामने लाइन लगाने की जरूरत नहीं है, आपको एक दूसरे से लड़ने की भी जरूरत नहीं है। आपका पूरा माल आपको पहुंचे तक राशन साहब बंद नहीं होगा। ये गाइडलाइंस गुलबर्गा नॉर्थ एमएलए मैडम कनीज फातिमा साहिबा के है और फराजुल इस्लाम साहब के है और हमारे वसीम शेख साहब के हैं, डायरेक्टर के हैं। मैं तमाम वार्ड नंबर 3 के अवाम की जानिब से एमएलए नॉर्थ मैडम कनीज फातिमा साहिबा का और फराजुल इस्लाम साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, और साथ साथ वसीम साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और वसीम साहब को गाइडलाइंस ये करता हूँ, आज एक दिन आकर ये बोलकर जाना नहीं है। वसीम साहब आप वार्ड नंबर 3 के जिम्मेदार हैं और इंचार्ज हैं, हर महीना हर मंथ आप यहाँ पे आएंगे, अवाम का माल पहुंचे तक आप यहाँ देखभाल करेंगे, अगर क्या भी कंफ्यूजन हो गया तो आप ऊपर कंप्लेंट करने, आपके जैसा एक शख्स यहाँ पे होना है। जय भीम जय भीम, शुक्रिया, सलाम अलैकुम।